हेलो गाइस, खान ऑटो वर्क में आपका स्वागत है। आज आ चुकी है मेरे पास में टीवीएस की एक वीगो, जो कि अपने दूध वाले अंकल जी की है। इसमें बहुत ही ज़्यादा चढ़ाई में प्रॉब्लम आ रही थी, खड़र खड़र की आवाज़ आ रही थी बैक साइड से। जब हम पिकअप में जाते थे तो जब हम कहीं चढ़ाई पे जाते थे तो चढ़ती नहीं थी और आवाज़ करती थी बहुत ज़्यादा। तो मैंने इसका क्लच खोल कर देखा और क्लच देख सकते हैं, क्लच स्विच का कितना डाउन हो चुका है। जो क्लच की प्लेट होती है जिस पे लगे हुए होते हैं उससे भी डाउन चला गया है हमारा, और सारे ब्रेक हो गए हैं, टूट चुका है बीच से, देख सकते हैं निशान आ गया हुआ। और ऐसा ही कुछ ये वेरिएटर का हिसाब किताब है, ये भी बिल्कुल अपना कट चुका है। तो मैं इसके आपको रोलर दिखाता हूँ। रोलर बिल्कुल कट चुके हैं और एक नहीं कटा हुआ, बाकी सारे ही कट चुके हैं बहुत बुरी तरीके से, जिससे कि पिकअप में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी। अगर आपकी गाड़ी भी प्रॉब्लम कर रही है पिकअप में तो आप भी ये चीज़ चेक कर लें। और कोई आवाज़ आ रही है बैक साइड से तब भी आप ये चीज़ चेक करा लें। और इसकी बेल्ट देख सकते हैं कितनी ज़्यादा टूट चुकी है, बिल्कुल ही लूज़ हो गई थी बेल्ट। जब मैंने खोली थी तो बोल रहे थे कि मेरी गाड़ी चढ़ाई में बिल्कुल भी नहीं चढ़ती है, बैक साइड से आवाज़ करती है बहुत ज़्यादा। तो हम ये पुली भी इसकी चेक करेंगे खोल के, जो इसके अंदर गोलियां पड़ती है वो भी चेक करेंगे। थैंक यू।